दोस्तों, हमारी पृथ्वी कई सारे अजीबो-गरीब और रहस्यमयी पक्षियों से भरी हुई है। आज इस वीडियो में आपको एक ऐसे ही रहस्यमयी पक्षी के बारे में बताने वाला हूं, जो अपनी अजीब बनावट के लिए जाना जाता है। इस पक्षी की चोंच पर दाढ़ी जैसे दिखने वाले रस्से बने होते हैं, जिसकी वजह से इसे बियर्ड बर्ड यानी दाढ़ी वाला पक्षी कहा जाता है। दोस्तों, ये पक्षी कहाँ देखा जाता है? ये देखने से पहले अगर आप हमारे देश के राष्ट्रीय पक्षी मोर को पसंद करते हैं, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, ये बियर्ड बर्ड नाम का पक्षी उत्तरी दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है।